बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम परवेज़ इकबाल है जी। मैंने बहुत इलाज करवाया, स्पाइन के हवाले से मुझे इशू था। 2 साल से मैं तकलीफ़ में था। पेशावर KKT पेशावर में, लाहौर तक गया मैं पिंडी में, और लेकिन कोई फ़र्क नहीं आया। फिर मुझे आमिर भाई का किसी ने बताया, मेरा एक दोस्त है आकिल टीचर है वो भी, उसने इनसे इलाज करवाया, वो काफ़ी बेहतर है, स्टेबल हो गया और वो घूम फिर रहा है। तो मैं इनके पास आया, मैंने इनसे ट्रीटमेंट करवाई, सेशन पूरे हुए मेरे, और मैं काफ़ी बेटर फील कर रहा हूँ। मैं स्पाइन के हवाले से जितने भी पेशेंट्स हैं उनको ये एडवाइस करूँगा कि वो और किधर जाने की बजाय आमिर शहजाद साहब के पास आएँ, इंशाल्लाह वो बेटर फील करेंगे। थैंक यू जी।